हाय गाइस, वेलकम टू माय घरेलू नुस्खे यूट्यूब चैनल। यदि आपको सर्दी खांसी जुकाम के लिए काढ़ा बनाना है तो उसके लिए आपको लेना होगा 3 लौंग, 5 तुलसी की पत्तियां और 1 अदरक की कली। इन सबको कूट करके आपने 2 कप पानी में चढ़ा लेना है और इसे अच्छे से पका लेना है। ये देखिएगा, ये पक चुका है। अब इसे छान करके निथार करके हम रख लेंगे। इसको कम से कम हम 2 दिन तक रख सकते हैं यदि हम इसे एक बोतल में सेफ रखेंगे तो। और हाँ, काढ़ा पकाते वक्त जब 2 कप हमने पानी चढ़ाया है उसे हमें 1 कप रह जाए तब जाके हमारा तैयार होता है। इस तरह से हमारा काढ़ा तैयार हो जाएगा। इसे हम बुजुर्गों को भी दे सकते हैं, अपने बच्चों को भी दे सकते हैं यदि उनको सर्दी खांसी जुकाम हुआ है। ये बहुत फायदेमंद है। इसे दिन में आपको 3 बार देना है। इसकी मात्रा आपने 2-2 चम्मच रखनी है बच्चों के लिए और 3-3 चम्मच रखनी है बुजुर्गों के लिए। ऐसी ही जानकारी के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।